Students, how are you? Hope you have gone thoroughly through the previous lecture. So today we are going to start with the pistil, that is the female part. But before that, one more important topic is there, that is the preservation of the pollen grains. That how we can preserve the pollen grains for the artificial fertilization. That it is known as cryopreservation, and it is done in liquid nitrogen at temperature -196°C, and it is known as cryopreservation. This is for preserving the pollen grains at -196°C. At this temperature, the pollen grains remain viable and can be preserved for long time. So this type of pollen grains we can use further for artificial fertilization. Next is the pistil or the megasporangium and embryo sac. This is the female gametophyte. We all know that pistil jo hota hai wo female part hota hai. Jaise male ko hum microsporangium kehte hain, isliye hum isko megasporangium kehte hain. Embryo sac, because embryo sac is formed within the female gametophyte. The isko hum gynoecium bhi kehte hain, as the male part represent the androecium, the female flower represent the gynoecium. The gynoecium consists of pistil. Pistil may be monocarpellary, that means only a single pistil is there, or maybe more than one pistil, which is known as multicarpellary. Where there are more than one, the pistils may be fused together. Agar pistils fused together honge to hum usko syncarpus kahenge, and agar free honge to usko apocarpus bolenge. Now what is pistil? Pistil has three parts. First is stigma, then style, and then ovary. Stigma जो होता है वो landing part होता है जहाँ पे pollen grains आके land करते हैं. Then style is a long filament like structure, and at the end ovary is present. Ovary में सारे fertilization, embryo sac, everything is prepared in ovary. तो the stigma serves as landing platform for pollen grains. The style is elongated. Here are the different functions are given. But inside the ovary there is an ovarian कैविटी. ओवेरियन कैविटी होती है, दिस इज अ ओवरी. इसके अंदर कुछ ऐसे कैविटीज से प्रेजेंट होती है, लोक्यूल क्रेविज, सॉरी, जिसको हम कहते हैं लोक्यूल. थ्रू दिस लोक्यूल द प्लासेंटा अराइजेस. वी ऑल नो प्लासेंटा इज अ टेम्परेरी कनेक्शन बिटवीन द ओवरी और विद इन द फीटस. फीटस के साथ ओवरी का जो कनेक्शन होता है उसको हम क्या कहते हैं, प्लासेंटा. आप यहाँ देखिए, देयर इज अ डायग्राम, दिस इज ऑफ पिस्टिल. जो फॉर बी डायग्राम है, इट इज ऑफ सिनकार्पस पिस्टिल एंड मल्टी कार्पलरी सिनकार्पस पिस्टिल. इसमें मेनी कार्पल्स, मेनी पिस्टिल्स आर देयर एंड ऑल आर फ्यूज्ड. वेयर एज सी इज, इसमें बहुत सारे कार्पल्स या पिस्टिल्स प्रेजेंट हैं और वो सब कैसे हैं, फ्यूज नहीं है, अलग अलग हैं. एंड आफ्टर द फर्टिलाइजेशन द ओव्यूल इज फॉर्म्ड एंड इट इज द बेसिक ओव्यूल. इसे हम कहते हैं एनाट्रोपस, Anatropous ovule. It is the basic type of ovule. Next is arising from the placenta are the megasporangia. Placenta से बनते हैं megasporangia, जिनको हम commonly ovule कहते हैं, because ovules represent the seeds and seeds are formed inside the ovary. तो ovary के अंदर ये megasporangia बनते हैं. अब ये जो megasporangia है, या अब हम इस ovule के लिए study करेंगे, so here. तो ये फर्स्ट पॉइंट है फनिकल. ये जो फनिकल होता है ये प्लासेंटा के साथ जुड़ा होता है, इसके साथ ये ओव्यूल जुड़ता है. उसके बाद उसके बिल्कुल नीचे प्रेजेंट होता है एक माइक्रोपाइल एंड. माइक्रोपाइल एंड वो एंड होता है जो फनिकल के नीचे प्रेजेंट होता है, जो प्लासेंटा की एंट्री करवा रहा है ओव्यूल में. अब इसमें इंटेग्यूमेंट्स होती हैं, आउटर इंटेग्यूमेंट एंड इनर इंटेग्यूमेंट. इंटेग्यूमेंट्स आर लाइक सेल वॉल ऑफ द प्लांट. जैसे प्लांट में सेल वॉल प्रेजेंट होती है, इंटेग्यूमेंट्स आर द कवरिंग ऑफ द ओव्यूल. तो आउटर एंड इनर कवरिंग ऑफ द ओव्यूल आर प्रेजेंट. इनसाइड दैट न्यूसेलस इज प्रेजेंट. न्यूसेलस इज द रिजर्व्ड फूड मटेरियल. इसके अंदर रिजर्व्ड फूड मटेरियल होता है जो कि ओव्यूल की डेवलपमेंट में हेल्प करता है. एंड इनसाइड दैट इज द एम्ब्रियो सैक. एम्ब्रियो सैक क्या है, जहाँ पे एम्ब्रियो की फॉर्मेशन हो रही है. एंड एट द एंड इज द चलाजल पोल या फिर चलाजल एंड. इट इज द एंड ऑफ द ओव्यूल. सो इट इज द बेसिक एनाट्रोपस ओव्यूल एंड इट्स पार्ट. यू हैव टू लर्न हाउ टू मेक दिस डायग्राम एंड बी वेरी पर्टिकुलर अबाउट द माइक्रोपाइलर एंड द चलाजल एंड. माइक्रोपाइलर एंड इज दैट एंड फ्रॉम वेयर द प्लासेंटा इज एंटरिंग द ओव्यूल. ठीक है, यहाँ से ये ओपन होता है और यहाँ ही से
इट इज द माइक्रोपाइलर एंड, जहां से जो प्लासेंटा है वो बॉडी के अंदर आती है, जो एम्ब्रियो की बॉडी है या फिर जो ओव्यूल है उसके अंदर आ रही है. एंड चलाजल एंड इज द ऑपोजिट टू दैट ऑफ द माइक्रोपाइलर एंड. आफ्टर दैट नेक्स्ट इज मेगास्पोरेंजेनेसिस, दैट हाउ दिस मेगास्पोर्स इज बीइंग फॉर्म्ड, द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ मेगास्पोर्स फ्रॉम द मेगास्पोर मदर सेल. कोई भी जो मेगास्पोरेंजेस है या फिर माइक्रोस्पोरोजेनेसिस है, वो जिस भी एक सेल से स्टार्ट होती है हम उसको कहते हैं मदर सेल. दैट मदर सेल जो ओरिजिनेट करती है फर्दर डिफरेंट सेल्स को, इट इज नोन एज मेगास्पोरेंजेनेसिस. अब इसमें डायग्राम दिए है, इट इज द माइक्रोपाइलर एंड जिसके अंदर एक न्यूसेलस प्रेजेंट है उसके अंदर वाली साइड, और वहां पे एक मेगास्पोर मदर सेल प्रेजेंट है. इट इज द मेगास्पोर मदर सेल विच डिवाइड्स एंड फॉर्म इनटू टू सेल्स, देन लेटर इनटू फोर एंड देन एट सेल्स. टू फोर एट ये ऐसे डिवाइड करता है. हेयर यू कैन सी एट सेल्स हो गए, एट द स्टेज एट सेल्स हो जाएंगे. जब एट सेल हो जाएंगे देन दीज सेल्स स्टार्ट अरेंजिंग देमसेल्फ. थ्री ऑफ देम अरेंज देमसेल्फ एट द माइक्रोपाइलर एंड, थ्री अरेंज देमसेल्फ एंड एंटीपोडल, एंड टू इन द सेंट्रल. टोटल एट सेल्स हो गए. The three at the micropylar end are known as synergids. Three at the chalazal end are known as antipodal. और ये दोनों haploid होते हैं. Haploid मतलब N होती है इनकी, ठीक है. And at the end होती है two polar nuclei. Polar nuclei आपको पता है जब भी oogenesis होती है, मतलब ova की formation होती है, तो egg के साथ साथ polar nuclei भी secrete होता है. तो जो polar nuclei ये भी कैसा N है, ये सभी इसमें N है, ठीक है. इसके बाद आप यहाँ देखो, यहाँ पे अच्छे से इन्होंने दिखा दिए, चलाजल एंड पे एंटीपोडल सेल है, एंटीपोडल सेल्स हैं या एंटीपोडल कह सकते हैं इनको, ठीक है. दूसरी माइक्रोपाइलर एंड पे है सिनर्जिड. अब इसमें एक और चीज होता है, सिनर्जिड के आगे होते हैं एक फिलीफॉर्म ऑपरेटर्स. दीज फिलीफॉर्म आर द विल्ली लाइक स्ट्रक्चर्स. ये विल्ली लाइक स्ट्रक्चर्स क्या करते हैं, बिकॉज द एग इज प्रेजेंट हेयर, तो जब भी पोलन ग्रेन्स आने दे हैव टू रीच हेयर. आपने 10th क्लास में पढ़ा होगा, एक पोलन ट्यूब बनती है. जब भी पोलन जो ग्रेन्स होते हैं वो स्टिग्मा पे लैंड करते हैं, दे मेक अ पोलन ट्यूब, पोलन ट्यूब टूवर्ड्स द ओवरी. तो वो ओवरी में कहाँ तक जाती है, यहाँ फिलीफॉर्म अपरेटस से होके एग तक जाती है. तो दीज आर द फिलीफॉर्म अपरेटस विच गाइड द पोलन ट्यूब कि उसे कहाँ जाना है. एंड इन द सेंटर सेंटर एग सेंट्रल सेल प्रेजेंट है, जिसको हम पोलर न्यूक्लियाई भी कह देते हैं. नाउ एट द माइक्रोपाइलर एंड हेयर along with the synergid, the egg is present at the micropylar end. इसलिए इस end को हम कह देते हैं egg apparatus भी कह देते हैं, because egg is present here, ठीक है. अब we can also see that only a single megaspore mother cell is converting into eight cell. That means this type of development is known as monosporic development. Mono signs for one, यानी कि एक single cell से, and sporic is for the मदर सेल. तो इसको हम कहते हैं फीमेल गेमिटोफाइट के डेवलपमेंट को मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट. दैट मींस अ सिंगल मदर सेल इज कन्वर्टिंग इनटू एट सेल. अब दिस अब इस जो एग ओव्यूल होता है इसको हम कहते हैं एट सेल्ड एंड सेवन न्यूक्लिएटेड. ये एट सेल्ड होता है और सेवन न्यूक्लिएटेड होता है. Why eight cells? Because eight cells are present, three at the micropylar end, three at the chalazal end and two at the central, that is polar cells. But ye dekhiye, ye three alag hain, ye bhi teen alag hain, but the two polar nuclei, ye hai to count mein two, par inka nucleus kaisa hai? One hai. That means we count it as the only one. That means eight cells but seven nucleus are present. That means eight celled and seven nucleated. ये देखिए, अ टिपिकल एंजियोस्पर्मिक एम्ब्रियो सैक एट मेच्योरिटी डज इट एट न्यूक्लिएट एंड सेवन सेल्ड. होप यू अंडरस्टैंड दिस, इतना समझ में आ गया है आपको, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. आफ्टर दिस नेक्स्ट टॉपिक इज पॉलिनेशन. पॉलिनेशन इज द मैकेनिज्म फॉर द फर्टिलाइजेशन इन प्लांट्स, लाइक अ ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन्स दैट आर शेड फ्रॉम द एंथर टू द स्टिग्मा ऑफ अ पिस्टल ऑफ अ फ्लावर ऑफ अ फीमेल पार्ट इज नोन एज पॉलिनेशन. यानी कि जो एंथर्स हैं वो शेड होते हैं, ठीक है, उनमें से पोलन ग्रेन्स निकलते हैं एंड दोज पोलन ग्रेन्स स्टिग्मा पे लैंड करते हैं और दे कॉज द फर्टिलाइजेशन और पॉलिनेशन, ठीक है, इसे हम कहते हैं पॉलिनेशन. नाउ देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन, देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ पॉलिनेशन विच डिपेंडिंग ऑन द सोर्स ऑफ पोलन, कि पोलन ग्रेन कहाँ से आया है, कैसे आया है. पॉलिनेशन कैन बी डिवाइडेड इंटू थ्री पार्ट. फर्स्ट इज ऑटोगैमी. इन दिस टाइप ऑफ पॉलिनेशन
with pollination is done within the same flower. Within the same flower ka matlab hai the transfer of pollen grains from the anther to the stigma of the same flower. That means there is a plant having a flower. Here is the stigma and this is the pistil. तो यहाँ से पोलन ग्रेन्स यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएंगे एंड दे विल डू द पॉलिनेशन. इट इज नोन एज ऑटोगैमी. ऑटो का मतलब होता है खुद से ही और खुद में ही हो रहा है. इन अ नॉर्मल फ्लावर विच ओपन्स एंड एक्सपोज द एंथर एंड द स्टिग्मा कंप्लीट ऑटोगैमी इज रेदर रेयर. तो ये जो कंप्लीट ऑटोगैमी होती है रेयर होती है. ऑटोगैमी इन सच फ्लावर्स रिक्वायर्ड synchrony in pollen release and stigma receptivity and also the anthers and the stigma should be located very close. Ab is line ka matlab kya hai? Receptivity ka matlab sometimes it happens when the pollen grains are released the pistil is not ready to accept the pollen grains within the same flower. To isko hum kehte hain the stigma is not receptive. Like pollen grains to uspe aa gaye but the stigma didn't receive the pollen grains and result in inhibition of the pollination. Jiski wajah se pollination nahi ho pai. So these are the exception to this point. Next is some plants such as viola, commonly pansy, oxalis, comenthia produce two types of flowers. Now two types of flowers hote hain. Ek hote hain chasmogamous aur dusre hote hain clistogamous. Chasmogamous flowers होते हैं जिनके पास exposed anther and stigma होते हैं. जैसे आपने hibiscus में देखे, china rose में देखे, उसका anthers कितने exposed होते हैं, बाहर को निकला होता है, ठीक है, उसका जो stigma होता है, sorry style होता है. And clistogamous are the flowers which do not open at all, जो ज़्यादातर बंद ही रहते हैं, ठीक है. और इन such flowers में जो pollination होती है वो थोड़ी मुश्किल हो जाती है. In such flowers, the anther and the stigma lies close to each other. When anther dehiscence in the flower buds, pollen grains come in contact with the stigma to effect pollination. Thus, clistogamous flowers are invariably autogamous as there is no chance of cross pollination landing on the stigma. तो जैसा मैंने अभी बताया कि जो chasmogamous flowers होते हैं उसमें मुश्किल हो जाती है जो autogamy होती है क्योंकि वो exposed होते हैं. Exposed anthers और exposed stigma के कारण क्या होता है, अगर कोई भी wind आ रही है या कोई bird आ रहा है तो वो साथ में anthers ले जाते हैं, किसी और plant में जाके उनको transfer कर देते हैं. But if a plant is, if a flower is clistogamous, तो उसके केस में क्या होता है, जो bud है flower की, जो petals है वो बंद होंगी, उसी के अंदर anthers release होंगे और उसी के अंदर उनकी pollination हो जाएगी. इस केस में जो क्रॉस पॉलिनेशन होती है कि मैं एक फ्लावर से किसी दूसरे फ्लावर पे पोलन ग्रेन्स जा रहे हैं, वो होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है. नेक्स्ट टाइप इज गीटोनोगैमी. गीटोनोगैमी इज द ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन्स फ्रॉम द एंथर टू द स्टिग्मा ऑफ अनदर फ्लावर ऑफ द सेम प्लांट. इन दिस द प्लांट इज सेम. सपोज हेयर इज वन फ्लावर एंड हेयर इज द अदर प्लांट. यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, एक पे स्टाइल प्रेजेंट है यानी कि पिस्टिल प्रेजेंट है और एक पे एंथर्स प्रेजेंट है, ठीक है. तो सेम प्लांट है बट टू अलग अलग फ्लावर्स प्रेजेंट है, इसको हम कहते हैं गिटिनोगैमी. और गिटिनोगैमी में क्रॉस पॉलिनेशन भी हो सकती है. क्रॉस पॉलिनेशन कैसे हो रही है, किसी और फ्लावर पे जा रही है, क्रॉस द फ्लावर हो रहा है, ठीक है. और जेनेटिकली इसमें क्या होता है, इन्वॉल्विंग ए पॉलिनेटिंग एजेंट. इसके लिए हमें एक पॉलिनेटिंग एजेंट चाहिए होता है. A pollinating agent can be anything which transfers the pollen grain. It can be insect, it can be bird, it can be water, it can be anything which is transferring the pollen grains to the stigma. Next is xenogamy. Xenogamy is the transfer of pollen grains from the anther to the stigma of different plant. Now the plant is different as well as the flower is different. There is only type of pollination on which during pollination brings genetically different types of pollen grains. That means only in xenogamy the genetic variation is seen, different types of flower will be seen. Other than in autogamy and gitonogamy, no genetic difference will be there because flowers are from the same plant. But in the xenogamy the flowers are from the different plants, that means it brings the genetic variations. Next is, what are the agents of the pollination? Plants use two, abiotic and biotic agents. Abiotic such as wind and water, and biotic can be animals, insects, all the living creatures. Agents to achieve pollination. Majority of the plants use biotic agents for the pollination, like you must have seen the honeybees around the flower
का जो कॉर्टयार्ड होता है उसके अराउंड बहुत सारे हनी बी होते हैं बिकॉज दे आर द एजेंट्स ऑफ द पॉलिनेशन. ओनली अ स्मॉल प्रोपोर्शन ऑफ प्लांट यूज एबायोटिक एजेंट्स. पॉलन ग्रेन्स कमिंग इन कंटैक्ट विद द स्टिग्मा इज अ करेक्टरिस्टिक इन इज अ चेंज फैक्टर इन बोथ विंड एंड वाटर पॉलिनेशन. अगर जो प्लांट है उसमें अगर विंड एंड वाटर का क्राइटेरिया हो रहा है, दे आर चूजिंग द विंड एंड वाटर एज एन एजेंट फॉर पॉलिनेशन. दिस इज ऑल बिकॉज चांस फैक्टर है. अगर विंड चली उस डायरेक्शन में जहाँ पे स्टिग्मा ऑफ द फ्लावर प्रेजेंट है तभी उनकी पॉलिनेशन होगी, या वाटर उधर तक जा रहा है, अदरवाइज ये पॉलिनेशन नहीं हो पाएगी. ठीक है, सो रिवाइज योर चैप्टर टिल नाउ. हम जो नेक्स्ट पार्ट है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे. थैंक यू वेरी मच.